गाइस तो मैं देखिए हूँ पलाश फर्नेस एरिया में और ये देखिए बोल्डर स्लेग गिर रहा है। ये कितना टेम्परेचर में गिर रहा है आप लोग अनुभव कीजिए और इसका जवाब। हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग भी अच्छे होंगे। तो मैं अभी हूँ NMDC के पलाश फर्नेस एरिया में और यहाँ पे आप लोगों को एक चीज़ दिखा रहा हूँ जिससे आप लोग कंटिन्यू वीडियो के साथ बने रहेंगे। गाइस तो मैं देखिए हूँ पलाश फर्नेस एरिया में और ये देखिए बोल्डर स्लेग गिर रहा है। ये कितना टेम्परेचर में गिर रहा है आप लोग अनुभव कीजिए और इसका जवाब कमेंट बॉक्स में दीजिए और मैं देखता हूँ कि इसका जवाब सही होता है। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। अभी मजा आएगा ना भिड़ो।